HCl के साथ होगा हमारे पास किसका, मैग्नीशियम रिबन का करवाएंगे। ये जो हमारे पास यहाँ पे दे रखा है मैग्नीशियम को हम डाइल्यूट HCl के साथ रिएक्ट कराएंगे तो क्या मिलेगा, मैग्नीशियम क्लोराइड मिलेगा और हमारे पास हाइड्रोजन गैस मिलेगा। ये हाइड्रोजन गैस जो मिलेगा ना, इसमें इसी को हमें चेक करना है, इसमें पॉप साउंड आता है। तो कभी कल ये पॉप साउंड तेज भी आता है, कभी कल कम भी आता है हमारे पास। ये चीज हमें देना है, फ्लैश ऑफ करो, ठीक है। अब मैं डाइल्यूट HCl ले रहा हूँ यहाँ पे कुछ अमाउंट में, देखना ठीक है। ये मेरे पास क्या हो गया, डाइल्यूट HCl ले लिया। अब मैं क्या करूँगा, ये मैग्नीशियम रिबन है, तो ध्यान से देखना, ये मैग्नीशियम रिबन है ना, इसको मैं डाल रहा हूँ इसके अंदर। अब देखना रिएक्शन होगा, इसमें जूम करो, ये जूम करो, रिएक्शन हो रहा है, ठीक है। अब जो रिएक्शन होगा ना हमारे पास, इसी से मैं क्या कर रहा हूँ, अभी हाइड्रोजन गैस में इसमें प्रोड्यूस कर रहा हूँ। मैंने उंगली से दबा रखा, अभी देखना यहाँ पे बबल का फॉर्मेशन होगा, मेरे हाथ के पास ना प्रेशर फील होगा मुझे अपने आप, ठीक है। तो मैं इसको जला के दिखाऊंगा तुम लोग। अभी देखो यहाँ पे इसमें जूम करना, यहाँ पे दिखेगा तुम्हें, ये हीट होना शुरू हो चुका है, ये हीट होना शुरू हो चुका है। टच करके देखोगे तो पता चल जाएगा, ठीक है, मौका मिलेगा। अब देखो यहाँ पे प्रेशर फील हो चुका, मैं तुरंत से अचानक से करने वाला हूँ, थोड़ा जूम करके, थोड़ा मोबाइल देखना, आया, ठीक है। तो ये हमारे पास पॉप साउंड था अभी, ठीक है, इसमें हमारे पास